सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू इंडियन बजट पीसी मेकर। सो गाइज, आज की वीडियो में हम बिल्ड करने वाले एक 25,000 रुपीज़ का गेमिंग पीसी बिल्ड। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो विदाउट एनी वेस्ट ऑफ टाइम। बात कर लेते हैं प्रोसेसर के बारे में। मैंने इसमें यूज करा है एक एपीयू जो कि आता है AMD की तरफ से आने वाला Ryzen 3 3200G, जो कि आता है रेडियन वेगा 8 ग्राफिक्स के साथ। और इस CPU एपीयू में आपको मिलते हैं 4 कोर 8 थ्रेड 4 थ्रेड्स और बेस क्लॉक फ्रिक्वेंसीज की 3.6 गीगाहर्ट्ज। मैक्स बुक क्लॉक फ्रिक्वेंसी है 4 गीगाहर्ट्ज और इसको आप में मिलती है 6 M की कैश मेमोरी। सो गाइस, बढ़ते हैं अब हमारे मदरबोर्ड की तरफ। इस बिल्ड में मैंने यूज़ करा है MSI की तरफ से आने वाला उनका A320M ए प्रो मैक्स मदरबोर्ड, जो कि सपोर्ट करता है राइजन की फर्स्ट सेकंड थर्ड जनरेशन्स को। और इसमें आपको मिलते हैं DDR4 मेमोरी स्लॉट्स। इसमें आपको 2 मेमोरी स्लॉट्स मिल जाते हैं। और सो गाइस, बढ़ते हैं अब रैम की तरफ। मैंने इस बिल्ड में यूज़ करी है कॉर्सेर्स की विंजेंस 16 GB रैम 2 स्टिक। मैंने इस बिल्ड में 2 स्टिक इसलिए यूज़ करी है क्योंकि AMD के जो APU होते हैं वो एक सिंगल चैनल पे अच्छे नहीं चलते, जितना डुअल चैनल पे चलते हो आपको ज़्यादा FPS देते हैं। सो गाइस, बात कर लेते हैं अब स्टोरेज की। मैंने इसमें इस बिल्ड में यूज़ करे 240 GB की SSD, जो कि आते ए डाटा की तरफ से। 240 GB SSD इसमें इनफ रहने वाली इस बिल्ड के अंदर। अगर आपके थोड़े पैसे बढ़ जाए तो आप एक HDD भी ले सकते हैं 500 GB की। सो गाइस, अब बढ़ते हैं PS। मैंने PS यूज़ करा, वो आता है कॉर्सेर्स की तरफ से आने वाला CV450 वाट का पावर सप्लाई मैंने यूज़ करी है। सो गाइस, अब बढ़ते हैं इस PC के बेंचमार्क्स की तरफ। मैंने इसमें 5 गेम्स टेस्ट करी है। सो बात कर लेते हैं गेम्स के बारे में। मैंने कौन कौन सी गेम टेस्ट करी। मैंने इसमें फर्स्ट गेम टेस्ट करी बैटलफील्ड 5, जो कि मैंने खेली थी 720p मीडियम सेटिंग्स पे और 40 FPS मुझे मिल रहे थे और एवरेज तो 50 तक पहुंच रहे थे। और मैंने खेली इस पे मैंने इस पे 4 और मैंने इस पे GTA 5 भी खेली थी 720 हाई सेटिंग्स पे। यस, 720p हाई सेटिंग्स पे मेरे को मिल गए थे। फिर एवरेज 60 FPS थे, 60 FPS एवरेज थे। और मैंने एक और गेम खेली थी जिसका नाम था फॉर्ज़ा हॉरिज़न 4। मैंने खेली थी वो 720p लो सेटिंग्स पे। सो गाइस, अब बढ़ते हैं अगली गेम की तरफ, जो थी RDR2 720p लो सेटिंग्स पे 34 या 35 FPS है मेरे को दे रहा था ये CPU आराम से। सो गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो की तरह। गुड बाय।